तो गाइस आज मेरे वास्ते बहुत दुखी का दिन है। आज मेरा एक बजीज पैरेट का मेल एक्सपायर हो चुका है। पता नहीं कैसे दम पे दम ये मरे जा रहे। उस दिन एक मेरी स्पेंगल बजीज की फ़ीमेल एक्सपायर हो गई बच्चे छोड़ के। आज ये मेरा बजीज पैरेट का एक मेल एक्सपायर हो गया। इसके भी छोटे छोटे मटकी में बच्चे हैं, फ़ीमेल खाली रह गई। पता नहीं क्या होते जा रहा, दम पे दम मेरे बर्ड्स दम पे दम मरते जा रहे। पता नहीं क्या हो रहा है। एकदम सुबह को उठते हुए देख रहा हूँ तो केज खोल कर देख रहा हूँ तो बर्ड्स मरे हुए निकल रहे हैं। पता नहीं क्या हो रहा है मेरे साथ। बहुत दुखी का दिन है, बहुत ही बुरा लग रहा है आज मुझे।